अच्छी है रियलमी कैमरा खतरा लगा। जैसे कि आज का वीडियो कुछ ऐसा है, अनबॉक्सिंग होगा रियलमी 9 प्रो 5G। देखते हैं आगे भाई। हेलो वेलकम माय बैक चैनल। अरे ब्रेक तो ठीक है था भाई, लागे नहीं मोट बोलना है। तो गाइस जैसे कि अभी पूरा घूमने के लिए बढ़ नहीं है, अभी जा रहे हैं मोबाइल खरीदने के लिए। सो आगे मिलेंगे। गाइस सीन ऐसा है कि हम फुलबारी जा रहे हैं, उधर जाके अनबॉक्सिंग हुआ रियलमी 9 प्रो। सो मिलते हैं आगे। हेलो गाइस अभी अंदर जाके रियलमी 9 अनबॉक्सिंग हुआ है। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। कौन सा लेना है? रियलमी 9 प्रो कौन का खोज रे अनबॉक्सिंग কালার কি আছে খুলে কি নিতে হবে নাকি না না अरे देखो কালার বলে দিচ্ছি ब्लैक लेगा या क्या लेगा? ये अच्छी है रियलमी। এখন ঘটনাটা হচ্ছে তুমি এটা ক্যাশে নিবা না ফিনান্সে নিতে যাচ্ছ? ফিনান্সে। তাহলে শুনো, আগে ডকুমেন্টসটা ঠিক করে নিয়ে আসো। আছে? ভোটার কার্ড আছে? ওইটাই তো মেন লাগবে। ও আচ্ছা আচ্ছা। ये मोबाइल कितनी हॉसम है यार। रियलमी। सो भाई अभी थोड़ा बाहर आ चुका हूँ, बट अभी मोबाइल लिया नहीं हूँ, लेना होगा। जैसे कि आगे थोड़ा मतलब जाके आते हैं घूम के। सो सीन कुछ ऐसा है, मोबाइल लेना होगा। जैसे कि गाइस धूप बहुत ही है आज, क्या बताऊँ। सो वैसे यार जो मैं मतलब फ्लिपकार्ट पे देखा इतना यार, इधर आके तो बहुत ही महंगा हो गई, बट क्या कर सकता है गाइस। सो आगे देख लेंगे एंड दूसरा मोबाइल लेना होगा, बट क्या बताओ। सो वीडियो को पूरा ही अंत तक देखना गाइस। सो गाइस फुलबारी पे मतलब वो जो पूजा है दुर्गा पूजा, सो पेंडल हो चुका है यहाँ पे भी, मतलब दुर्गा पूजा का पेंडल। बट आगे गाइस एक और दिखाऊंगा, सो भी देख लेना। मतलब रुको गाइस, उधर है एक पेंडल, इधर भी हो चुका है। बट अभी पूजा मतलब 40 दिन होगा ऐसे। सो सारे के सारे रेडी हो चुके हैं। सो गाइस अभी जाके यार मोबाइल ले ही लेते हैं, बट क्या कर सकते हैं, बहुत ही महंगा है भाई। औकात भी नहीं है ज़्यादा, ऐसे लेना ही होगा। अभी आ रहे हैं, 5 मिनट टाइम बोला, 5 मिनट बाद यहीं पे डोबरमैन वगैरह है गाइस। सो सभी का लॉक भी पता नहीं है, बट तो यहीं पे है। बट गाइस रुको, দুইখান আধার কার্ড কেন কি দরকার अपना खाना ওখান দিয়ে হয়নি এই ভোট উঠে যেত ভরতে দিল कैमरा এটা 4 জিবি RAM হ্যাঁ खतरा এটা দেখো, এটা खतरा এটা অ্যান্ড্রয়েড ভার্সন দেখো। এটা না, এটা যদি না, এটা কম করে দেবো 500 টাকা। ভিভো এটা না, এরা আবার ব্যাটারিটা ভালো হয়ে যাবে তোমার এটা। कैमरा लाया तो ढाऊंगा रे এটা কত? ওটা 13,000 টাকা। गाइस मेरा कैमरा। আচ্ছা তোমার সঙ্গে আপনি লিখবে ডাউন পেমেন্ট কত করবা? 200 দিবে না 500 দিবে এটা নিয়ে নাও। এটা 5,000 টাকা দিবা তো? ওটা মেমোরি কত? যেটা চাবে সেটা নিবে ছেলেটা, কোনটা চায় ওইটাই নিবে। বলে দিচ্ছি তোমাদের কি আছে, আমি বলে যাই দিচ্ছি হোক, যেটা চয়েস। আমিও চললাম। হ্যাঁ মিষ্টি পাঠাতে দেয় বেটা, লেলিস। হ্যাঁ ठीक है তারপরে আসে তোর দাদার সঙ্গে। कोला
यार এটা কত মেমরি বললা 128 এটাও তোমার 128 এটাতে কি বেশি হ্যাঁ গাড়ি ব্যাটারি না কম লম্বা রে মুছে আবার কিসে বানাইছো আগে দিলে না হলো নাম প্রজে দাম सो गाइस दुकान लोग इतना दिमाग खराब कर दिया वहाँ से मोबाइल ही नहीं लिया है ऐसे चला आया है घर बट गए सीन कुछ ऐसा है कि अभी बेलागवा जाएंगे सो डायरेक्टली बेलागवा से मतलब मोबाइल ले लेंगे सो गाइस यार मोबाइल भी इतना रेट हो गई क्या ही बताऊँ मिलते हैं बेलागवा पे सो गाइस अभी एक जमा लेंगे उसके बाद जाएगा मेरे दिल दी गली थी मजे मजे वीडियो बनवा लगा सो गाइस अभी सो के है यहाँ पे तो जाना होगा अभी खुला होगा मोबाइल लेने के लिए अभी यही से निकल जाएंगे यार बहुत धूप है यार क्या गाना सुन रहा है नाइस सॉन्ग अच्छा ही लगता है कोई ना आज ما في لك سنين وقلت لسان وينك عاش حجرنا طريق فهمتني وقتي داير عليك وحشاف في خطر الغالي درب أحداث وأخبار وش صرالي وش صرالها सो गाइस 1 घंटा सो गई भाई पता ही नहीं चला बट गाइस फुलवारी से डायरेक्टली घर आ चुके हैं मोबाइल तो उधर मतलब लिया ही नहीं है सो अभी ब्लॉक हुआ जा रहे हैं वही पे ले लेगा मोबाइल का इस वीडियो को पूरा ही देखो मज़ा बहुत ही होगा उठे तो डायरेक्ट कॉल आधार कार्ड और बैंक पैन कार्ड कथा কোনো কয় না ये तो हेडफोन ना जियो मोबाइल আছে দে একটা বড় বড় মোবাইল मेरे एक আছে যা ইরা ঠিক আছে ভিডিও কলার এখানে হ্যালো তাহলে আইফোন আছে নাকি हुए हो ना यार गाइस अभी मोबाइल ही नहीं मिला है इतना पेटे भाटा ओ आउट हो गई क्या यही से बड़ो बड़ो अरे मोबाइल एमन जिनिस लोभी जिनिस हौसला रखो भाई हौसला रखो पहले इतना भी मतलब इंडिया इंडिया फुंडे की ये पुन्ना लगा दो पुन्ना
बहुत ही गुस्सा और बात करता है ऐसी, वॉइस भी नहीं हुआ और बात कितना देखो बच्ची। ओ भाई लोग दुई बार ऑलरेडी एठे थे लेनो ना गाइस यार। ब्लैक वाटर भी गया था यार मोबाइल, सो उधर भी नहीं मिला। आ चुका है मतलब अभी क्या बोलते हैं बोतला। सो गाइस बोतला पे और गाइस मतलब अभी बोतला पे आ चुका है इधर, मतलब अभी अंदर बात चल रहा है। सो यहीं पे ले लेंगे गाइस लोग मोबाइल। सो आगे मतलब जाएंगे एंड अभी अंदर बात चल रहा है, इधर ही ले लेगा मोबाइल। टाइम पास के लिए बाट घूम ओ শুয়েছে তো পুরা এখন চাবিরা এতলা মোবাইল মূল আছে নেই ওরা তো ভাই জুলাফি সুটিয়া